तुलसी के पौधे में हल्दी की गांठ बांधने के 5 फायदे। नंबर 1, हिंदू धर्म के अनुसार तुलसी के पौधे में हल्दी की गांठ बांधने से नकारात्मक ऊर्जा का नाश हो सकता है। इसे बांधने से जीवन में सकारात्मकता आती है। नंबर 2, अगर आप अपनी कन्या के लिए वर ढूंढ रहे हैं तो अपनी बेटी से तुलसी के पौधे में हल्दी की गांठ जरूर बंधवाएं। इससे उसका विवाह शीघ्र होने के योग्य बनेंगे। नंबर 3, तुलसी के पौधे में हल्दी की गांठ बांधने से आपको कभी भी आर्थिक परेशानी का सामना नहीं करना पड़ेगा। ऐसे में शुक्रवार के दिन गांठ बांधने से ज्यादा लाभ होगा।